Welcome to Rail Cross Pakistan. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज तारीख है 8 दिसंबर सन 2022 और टाइम हो रहा है 5:05 और मैं इंतज़ार कर रहा हूँ मेरपورخاص और कराची के दरमियान चलने वाली 152 डाउन लतीफ एक्सप्रेस का। HGMU आपको नज़र आ गया होगा, लाइट्स इसकी चल नहीं रही हैं। गाड़ी को लीड कर रहा है HGMU 30R8223।